नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गौरवराज आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ ड्राई कफ यानी सूखी खांसी की समस्या के बारे में बात करूंगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ ड्राई कफ के कुछ मुख्य कारण यानी उसके कॉज, कुछ मुख्य लक्षण, सिम्टम के बारे में और ड्राई कफ से कैसे बचा जा सके यानी प्रिवेंशन के बारे में और कुछ महत्वपूर्ण होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो बहुत अधिक लाभ करती है आपको ड्राई कफ की समस्या में। दोस्तों, अगर आपने मेरा पिछली वीडियो नहीं देखी है जो कि कफ के बारे में पूरे डिटेल से बनाई हुई थी, आपको किस प्रकार के कफ है यानी उसके टाइप के बारे में, प्रिवेंशन के बारे में और उसके कॉज के बारे में, तो आप उसे अगर नहीं देखे हैं तो वो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप उसे ज़रूर देखें। दोस्तों, आइए अब हम सबसे पहले ये जानते हैं कि ड्राई कफ किसे कहते हैं। दोस्तों, ऐसी खांसी जिसमें आप अगर खांसी एकदम बिल्कुल सूखी हुई हो, बलगम या म्यूकस बिल्कुल नहीं आए, इस तरह के खांसी को हम लोग ड्राई कफ यानी सूखी खांसी कहते हैं। दोस्तों, जब आप खांसेंगे तो आपको खांसने के दौरान अगर इस तरह की आवाज़ सुनाई दे तो आप इसे ड्राई कफ कह सकते हैं। दोस्तों, अब हम ड्राई कफ के कुछ मुख्य कॉज यानी कारण के बारे में जानते हैं, किस वजह से हमें ड्राई कफ की प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, सबसे कॉमन प्रॉब्लम है कि अगर हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया हो या किसी तरह का इरिटेशन हो या हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में अगर किसी तरह का माइक्रोब या इरिटेंट चले गया हो जो नहीं जाना चाहिए या इन्फेक्शन हो गया हो, उस वजह से हमें ड्राई कफ की समस्या होनी आम बात है। इसके साथ ही दोस्तों, अगर हम बरसात में भीग गए हों या फिर ठंडी लग गई हो या सर्दी लग गई हो, इस वजह से भी ड्राई कफ की समस्या हो सकती है। दोस्तों, आप अगर स्मोकिंग करते हैं यानी आप सिगरेट पीते हैं उसकी वजह से या धूल धुएं जिसके कारण आपको खांसी हो सकती है, आपको और भी बहुत तरह की एलर्जी हो सकती है यानी किसी तरह का आप स्मेल ले लिए परफ्यूम से या फिर फूल से या फिर किसी और भी तरह की एलर्जी हो सकती है जिसके वजह से आपको कफ यानी ड्राई कफ की समस्या हो सकती है। दोस्तों, इसके साथ ही आपको शॉर्ट थ्रोट हो या सीओपीडी की समस्या हो यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ की समस्या हो, हार्ट में कुछ प्रॉब्लम हो या फिर आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या हो या फिर अस्थमा की प्रॉब्लम हो, इस सब कारण से भी आपको ड्राई कफ की समस्या हो सकती है। दोस्तों, ये सब कुछ मुख्य कारण थे जिसके वजह से आपको ड्राई कफ की प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, अब हम कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानते हैं जो बहुत अधिक लाभ करती है ड्राई कफ की समस्या में। पहली मेडिसिन है दोस्तों एकोनाइट। ऐसी खांसी जो बरसात में भीगने के कारण या फिर आपको ठंडी लगने के कारण या ठंडी हवा लगने के कारण, वेदर चेंज होने के कारण या फिर धूल धुएँ के कारण या स्मोक के कारण यानी आप अगर स्मोकिंग करते हैं उसके कारण, ऐसी खांसी जो 1-2 दिन पहले हुई हो आपको या तो आज हुई हो या 1 दिन पहले हो, तुरंत की खांसी हो और सूखी खांसी हो, इस स्थिति में और साथ ही आपको सीने में दर्द हो, हल्की गले में खराश हो यानी इरिटेशन महसूस हो, साथ ही माथे में दर्द हो और खांसते खांसते आपका दम इतना अधिक खांसी हो कि आपको बेचैनी महसूस होने लगे। साथ ही दोस्तों, दोपहर में या रात में आपकी खांसी की समस्या बढ़ जाए और ये तुरंत नई नई खांसी हो, इस स्थिति में आप एकोनाइट 30 का उपयोग 2-2 बूंद 3 बार या 4 बार 3 दिन लगातार करें। इससे आपकी खांसी की समस्या ख़त्म भी हो जाएगी। दोस्तों, दूसरी मेडिसिन है ब्राइनिया। दोस्तों, ये भी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जो ड्राई कफ में बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, ऐसे पेशेंट जो थोड़ा सा भी मूवमेंट करते हैं या चलते हैं, उनकी खांसी की समस्या बढ़ जाए और इतनी अधिक खांसी हो कि उनके अपने सीने पे खांसने के दौरान अपने सीने पे हाथ रखना पड़ता हो, बहुत अधिक सीने में भी दर्द हो खांसी के कारण, साथ ही जब वो सोने जाएं तो उनको सफोकेशन जैसा महसूस हो, रात में सोने जाएं तो उनको सफोकेशन हो,
इसके कारण उन्हें बार बार उठ के बैठ जाना पड़ता हो ताकि उनको सफोकेशन की समस्या से आराम मिल सके। साथ ही बेचैनी हो, सर में दर्द हो और गले में कभी कभी थोड़ी थोड़ी इरिटेशन महसूस हो। अगर इस तरह के लक्षण हो तो ब्राइनिया 30 2-2 बूंद 4 बार लगातार 3 दिन से 4 दिन खाएं, आपके खांसी की समस्या, ड्राई कफ की समस्या खत्म हो जाएगी। दोस्तों अगली मेडिसिन है स्पोंजिया। दोस्तों ऐसी खांसी जो बरसात में भीगने के कारण या ड्राई कफ हो, जो ठंडी हवा लगने के कारण हुई हो या फिर धूल धुएं की एलर्जी के कारण हुई हो। दोस्तों अगर इस तरह की खांसी हो, साथ ही आप जब खांसे तो बार्किंग या विस्लिंग सीटी मारने जैसी आवाज़ हो, बहुत अधिक खांसी हो, खांसने के साथ साथ सर में दर्द हो, तो इस तरह के लक्षण में आप दोस्तों स्पोंजिया 30 का इस्तेमाल 2-2 बूंद 4 बार 3 से 4 दिन लगातार करें, आपकी खांसी की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली मेडिसिन है रूमेक्स। दोस्तों ऐसी खांसी जो लगातार हो, काफ़ी दिन से हो, सूखी खांसी लगातार हो और खांसते खांसते बेदम जैसा होने लगे, सांस लेने में दिक्कत हो, इस तरह के लक्षण में रूमेक्स 30 का इस्तेमाल या रूमेक्स 200 का इस्तेमाल 2-2 बूंद 1 सप्ताह के लिए करें। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद रात में 1 सप्ताह के लिए खाएं, आपकी खांसी की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली मेडिसिन है मेफाइटिस। ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है ड्राई कफ के लिए। दोस्तों ऐसी खांसी जो बहुत ही अधिक सीवियर खांसी हो और किसी भी तरह का मेडिसिन खाने से आपको ड्राई कफ की समस्या में आराम नहीं हो, तो मेफाइटिस 30 को 2-2 बूंद 3 से 4 बार 1 सप्ताह लगातार खाएं, आपको खांसी की समस्या में आराम हो जाएगी। दोस्तों अगली मेडिसिन है कॉस्टिकम। दोस्तों ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है, चाहे वो बच्चा हो या बूढ़े ओल्ड एज के हो या यंग एज के हो, जिनको बहुत अधिक सीवियर खांसी हो, ड्राई कफ हो और खांसते खांसते ही यूरिन पास हो जाए और इसके कारण सर में भी दर्द हो, इतना अधिक खांसी हो, साथ में सीने में थोड़ी थोड़ी दर्द हो, गले में इरिटेशन यानी गले में खराश जैसा महसूस हो और साथ ही दोस्तों ये जब सोने जाते हैं तो इनको बिछावन की गर्मी जो होती है यानी बेड की गर्मी से इनको खांसी की समस्या बढ़ जाए और ये जब ठंडा पानी पीते हैं तो उससे इनको खांसी की समस्या में आराम हो। अगर इस तरह का लक्षण हो तो कॉस्टिकम 30 2-2 बूंद 4 बार 3 से 4 दिन लगातार खाएं, आपकी खांसी की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों अब हम सूखी खांसी के प्रिवेंशन यानी सूखी खांसी से कैसे बचें इस बारे में जानते हैं। सबसे पहले अगर आपको खांसी हुई है, सूखी ड्राई कफ है, तो आप वेपोराइजेशन लें, यानी आप वेपर लें। आपके पास अगर वेपर लेने वाली मशीन है तो ठीक है, नहीं है अगर तो कोई बात नहीं, आप एक गोल पतीले में आप पानी उबाल लें बहुत अच्छी तरह से और अपने सर पे तौलिया रख के और उस भाप को लें। इससे आपके जो भी खांसी की समस्या होगी उसमें बहुत अधिक रिलीफ मिलेगा, जो गले में इरिटेशन होती है या सीने में दर्द होती है सब में। इसके साथ ही दोस्तों आप 1 गिलास दूध में थोड़ा सा हल्दी डालकर, गर्म दूध में हल्दी डालकर डेली पिए। दोस्तों अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है यानी डस्ट से या धूल से या धुएं से या किसी तरह के परफ्यूम से या स्मेल से, तो उस चीज़ से दूर रहें। साथ ही दोस्तों अगर आप बाहर जाएं, आपको खांसी हुई है तो आप मास्क पहन कर ज़रूर जाएं। दोस्तों हो सके तो 1 चम्मच मध खाएं, ये बहुत अधिक लाभ करती है जब आप मध खाते हैं तो। दोस्तों इसके साथ ही गर्म पानी या थोड़ा सा सुसुम पानी से आप गलाला करें, उसमें थोड़ा सा नमक डाल के, इससे आपके कंठ में बहुत अधिक लाभ फ़ायदा करते हैं इरिटेशन जब होता है आपको तो। साथ ही दोस्तों आप अगर 1 गिलास गर्म पानी में डेली 365 दिन भी लगातार आधा नींबू डालकर गर्म पानी में रोज़ पिएंगे खाली पेट में, तो खांसी सर्दी की समस्या होनी कम हो जाएगी। दोस्तों आपको बरसात में भीगने से और ठंडी हवा में रहने से या फिर एसी वाले रूम में रहने से बचना चाहिए अगर आपको खांसी की समस्या हुई है।
दोस्तों अगर आपको किसी तरह की डिजीज़ के कारण यानी COPD या अस्थमा या ब्रोंकाइटिस या टीबी ये सब के कारण अगर आपको ड्राई कफ की समस्या है तो आप इस डिजीज़ का प्रॉपर ट्रीटमेंट कराएं, खुद पे खुद आपकी ड्राई कफ की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगले वीडियो में मैं आपके साथ वेट कफ यानी मॉइस्ट कफ के बारे में बात करूंगा, उसे ज़रूर देखें, वो भी बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। अंत में ये कहूँगा कि आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।